ये कैमरा का रिव्यू देखे थे CP+E24, सबसे सस्ता वाला कैमरा है ना। लेने का मन नहीं था, लेकिन एक रिव्यू देखे कि हमने ये ख़रीदा है और इसमें कुछ लाउड साउंड का फीचर है ना। कुछ भी वाईफाई डिस्कनेक्ट कनेक्ट होता है तो ये बहुत तेज़ी से बजता है, और कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है कि इसके साउंड को ऑफ़ किया जा सके। ठीक है, तो साउंड क्या है, ये वाला साउंड। Camera is starting now. Please wait. Wi-Fi connecting. Please wait. Wi-Fi connection success. ठीक है, तो ये वाला साउंड है। रिव्यू काफ़ी पुराना है, 8 महीने पहले का रिव्यू है। तो आई थिंक उन्होंने रियलाइज़ किया कि ये फीचर सही नहीं है। पर इनका जब ऐप वगैरह से सेटिंग करो तो इसके अंदर एक ऑप्शन आ जाता है। कहाँ गया ऑप्शन, ये रहा कैमरा। इसके अंदर देखो एक ऑप्शन है ऑडियो का। अगर इसको ऑफ़ कर दें और उसके बाद अगर हम टेस्ट करें तो क्या होता है, देखें ज़रा। अब ये नहीं बज रहा है, प्रॉब्लम सॉल्व। ठीक है, तो ये हो गया वीडियो का पहला पार्ट ख़त्म। अब उनके लिए जो ये कैमरा ख़रीद लिए और उनको रियलाइज़ हुआ कि भैया इसका कैमरा क्वालिटी अच्छा नहीं है, या इंटरफेस वगैरह नहीं पसंद आ रहा, या मोस्ट इम्पोर्टेंटली कि OnVIF लॉगिन ठीक से नहीं काम कर रहा है। हर एप्लीकेशन में नहीं, किसी किसी में, है ना। जो भी रीज़न हो, अगर रिटर्न करना चाहते हो तो क्या करो, रीज़न फॉर रिप्लेस, पहले फर्स्ट टाइम आया है तुरंत रिप्लेसमेंट डालो, और रिप्लेसमेंट में इशू सेलेक्ट करो, इशूज़ कनेक्टिंग टू वाईफाई और सेल्युलर नेटवर्क, और यहाँ सीधा लिख दो अनेबल टू लॉग इन यूजिंग OnVIF प्रोटोकॉल, या फिर अनेबल टू लॉग इन के बदले ना ये लिख दो OnVIF पिक्चर क्वालिटी। अरे नहीं, पता है जो था ना सही था, क्योंकि उसी पे मेरा ये हो गया था ना, उस पर हो गया था। ठीक है ना। OnVIF का सेटिंग कहाँ पे है, कैमरा का जो भी ऐप दिया है EG करके जो भी है, यहाँ पे क्लिक करोगे, OnVIF में आओगे, यहाँ पे फर्स्ट टाइम क्लिक करते हो, इसको इनेबल जब करोगे फर्स्ट टाइम तो ये यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड पे क्लिक करके रीसेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। अब दिखा नहीं सकता, सेटअप कर दिया, बाद में करेंगे, उतना मुश्किल नहीं है। पर बात ये है कि IP एड्रेस से तुम इसको डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो, और जब इसमें IP एड्रेस में ये सब डिटेल डालते हो, है ना, देख लो डिटेल अच्छे से, तुम भी ट्राई करना। ये पासवर्ड वही है जो तुम वहाँ सेट किए थे। डिफ़ॉल्ट पासवर्ड नहीं आता है, ऑन करते हो तो बोलता है पासवर्ड देने। ठीक है, ये रहा तुम्हारा IP इस कैमरा का IP वही तुमको मिल गया। OnVIF के अंदर देखो कैमरा का IP तुमको मिल गया, वो IP यहाँ डाल दिया ///channel1। अच्छा, ये रहा कैमरा का बाकी डिटेल, ये रहा सर्विस URL, ये रहा चैनल 0 में हो जाएगा तुम्हारा हाई क्वालिटी स्ट्रीम, और चैनल 1 0 की जगह यहाँ 1 कर दोगे तो लो क्वालिटी हो जाएगा। ठीक है ना, कर सब अपनी जगह है। अगर ये सब सेट करके अगर तुम ये वाला एप्लीकेशन यूज़ करोगे, सिक्योरिटी मॉनिटर प्रो 6, है ना यार, ये सब रीज़न है यार डिफंड करने का। ठीक है ना, अगर ये करोगे तो देखो ऐसा घटिया कैमरा क्वालिटी आएगा। ठीक है, कुछ दिख रहा है, कुछ नहीं दिख रहा है। जबकि यहाँ पे तुमको देखो, यहाँ देखो तुमको अच्छे से दिख रहा है ना, यहाँ दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है। तो ये चीज़ सेलेक्ट करोगे, अनेबल टू लॉग इन यूजिंग OnVIF प्रोटोकॉल। एक बार रिप्लेसमेंट दोगे, रिप्लेसमेंट में कोई माथा नहीं ख़राब करेगा, फटाक से रिप्लेसमेंट दे देना। फर्स्ट टाइम रिप्लेसमेंट हो जाए तो ऐसा स्क्रीन खुलेगा जैसा तुम्हारे सामने अभी है। ठीक है, अब हम अगला स्टेप पे क्लिक करते हैं, कंटिन्यू किया, पिकअप ऑप्शन एड्रेस मांगा, सेलेक्ट कर दिया, और तीसरा ऑप्शन आ गया रिफ़ंड पे क्लिक किया, ओरिजिनल पेमेंट मेथड आ गया, और कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। और
ये रिफ़ंड प्रोसेसिंग के लिए चला गया। ठीक है, वो करके दिखा दिए। फ्लिपकार्ट हो या अमेज़न, कभी भी इस तरह के चक्कर में फंस जाओ, सामान खरीदे, क्या कहते हैं, तुम्हारे पास जेन्युइन रीज़न है जस्टिफाई करने के लिए, जैसे कीबोर्ड वाला वीडियो में किए थे, जेन्युइन रीज़न है फिर भी नहीं मान रहा है, एक रिप्लेसमेंट डालो, किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं, एक रिप्लेसमेंट डालो, सेकेंड टाइम रिफ़ंड का ऑप्शन खुद खुल जाएगा। जेन्युइन रीज़न रख लेना, इन लोगों का ठिकाना नहीं है, कल को पूछने लग जाओ। ठीक है, आप बोलोगे कि ये कैमरा नहीं ले तो क्या ले। ठीक है, बहुत सारा कैमरा हम जब लेने का बात किए थे स्टार्टिंग में, आई मीन 2-3 साल पहले का बात है, जब अपन सोचे थे कि कैमरा लेंगे, बहुत कंपनी का देखे, रियलमी, शाओमी, अलाना फलाना ठिकाना, बहुत कुछ देखे और अल्टीमेटली रियलाइज़ किए कि TP लिंक का जो कैमरा है, इसका जो यूज़र इंटरफेस है, जो ऐप का यूज़र इंटरफेस है, कहाँ गया, ये जो ऐप का यूज़र इंटरफेस है और उसका जो यूजिबिलिटी फीचर वगैरह है, ये ऐसा है कि घर वालों में मम्मी पापा को पकड़ा देंगे, एजेड लोगों को भी दे देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। हाँ, थोड़ा सा ये करता है कि क्लाउड खरीद लो, बेकार है, उतना पैसा थोड़ी, उतना पैसा होता तो प्रॉपर नहीं लगा लेते CCTV। खैर, उस पर वीडियो बनाएंगे बाद में, लेकिन अल्टरनेटिव हमारे वेबसाइट पर जाइए। हमारा वेबसाइट है ni6hnt.com। यहाँ जाओगे, यहाँ लैपटॉप है, इसी के बगल में टेक एक्सेसरीज़ है, इस पर क्लिक करोगे, थोड़ा सा नीचे जाओगे या फिर पेज में सीधा सर्च कर लो CCTV, सॉरी, कैमरा, हीरा सिक्योरिटी कैमरा वाईफाई, 2 ठो डाले हुए हैं। एक है C200, इसका वीडियो भी पड़ा है, और दूसरा है C110, इसका भी वीडियो है। ये रहा C200, रेट बढ़ता करता रहता है, 2200, 2000, 1700, 2000। ठीक है, ये 1080p वाला है। इस दोनों कैमरा पे बढ़िया से करेंगे रिव्यू नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन ये रहा, इसका वीडियो डाल दिए हैं। कैसा है, थोड़ा सा इधर उधर हिल जाता है ये कैमरा, इसमें अच्छी बात मेन यही है, क्या कहते हैं, कैमरा यूज़ करते हैं ना, घूमता ऑटोमेटिक घूम जाता है, जिधर जाते हैं उधर चला जाता है ना, ठीक ही काम करता है, बहुत अच्छा नहीं है, करेंगे डिटेल। इसका माइक वगैरह बेकार है, लेकिन स्टैटिक लिए थे, कम पैसा में थोड़ा हाई रेजोल्यूशन था, इस सोच के लिए थे। करेंगे उस दोनों पर डिस्कशन करेंगे कौन सा, मेरे हिसाब से पहला वाला ही लेना सही है, ऑल्दो वो बेस्ट नहीं है फिर भी। ठीक है ना, एनीवेज, ये था अल्टरनेटिव, वो था साइट। अब क्या रह गया, अगर बहुत टाइम हो गया है कैमरा लिया हुआ और OnVIF प्रोटोकॉल यूज़ करना चाह रहे हो, है ना, जो इनका इजी कैम वाला ऐप है वो नहीं यूज़ करना चाह रहे हो, मेन रीज़न यही होगा कि तुम्हारे पास 2-3 कैमरा का अलग अलग कंपनी का कैमरा है और सबको एक जगह लाना चाह रहे हो, तो क्या करोगे, तो अगर तुम इस टाइप का कैमरा यूज़ करोगे जो दिख रहा है ना, सिक्योरिटी कैमरा मोनेटिक्स में नहीं चला, लेकिन एक ओपन सोर्स IP कैमरा अगर सर्च करोगे, देखो आई स्पाई करके आ जाएगा। ठीक है ना, ये ब्राउज़र में चलता है कैमरा, एजेंटिफियर नाम है इसका, इसको डाउनलोड करोगे, एजेंटिफियर विंडोज सीधा डाउनलोड करके इसको चला लोगे, तो ये क्रोम में खुलेगा, सेटअप कर लोगे, वहाँ वही सारा URL वगैरह वहीं से निकाले थे, 1 सेकेंड में इसको स्टार्ट करना पड़ेगा। तो ये वाला जब ऐप खोलोगे तो इसके अंदर जाओगे, सेटिंग में OnVIF में जाओगे, तो ये एक्चुअली कैमरा सेलेक्ट कर लेता है ना, और ये तुमको URL भी देता है, यही सब निकाल के दिए थे तुमको। लो वाला ये रहा, हाई वाला ये रहा, चैनल 0 और चैनल 1 है लो, चैनल 0 है हाई। ठीक है ना, एडमिन पासवर्ड वगैरह वही है, डिवाइस सर्विस वही है। यहाँ से करोगे तो ये एप्लीकेशन यहाँ से चल जाएगा, और किसी भी सिस्टम पे हो, है ना, अगर उसमें VLC है तो इसका मतलब कोई अगर जैसे कि सेटअप बॉक्स वगैरह, एंड्रॉयड TV वगैरह है जिसमें IP कैमरा का मान लो कोई एप्लीकेशन नहीं चल रहा है, तो वहाँ पे सीधा ITSP URL डाल के इसको प्ले कर सकते हो। ठीक है ना, वहाँ पे डाल के इसको प्ले करोगे तो इसमें चल जाएगा। इसमें क्वालिटी मच बेटर है। एजेंटिफियर वाला जो एप्लीकेशन है वहाँ पे क्या हो रहा था कि अगर तुम नोटिस किया, फ्रेम रेट काफ़ी बेकार है, देख रहे हो 10 FPS। अच्छा, हम सेटिंग में घुसे नहीं है इसके अंदर, आई थिंक इसको नहीं बढ़ा सकते हैं, आई डोंट नो, मे भी बढ़ा सकते हो, मैं बढ़ा सकता हूँ, मे बी पॉइंट नॉट द पॉइंट ऑफ दिस वीडियो। पॉइंट ये है कि रिफ़ंड करना चाहते हो, तरीका ये है, सब कुछ बता दिया। क्या रह गया लास्ट, एक लास्ट चीज़ रह गया है कि अगर ये साउंड फिर भी रहता है ऑफ़ करने के बाद तो क्या कर सकते हैं, इस पर भी करते हैं काम भी। अब वो फाइनल पार्ट, इसको खोल के देखना
काहे खोल के देख रहे हैं? पता है क्या सोचे थे? हम सोचे थे कि इसको लेंगे, ठीक है ना, ये वाला पीस आएगा घर, देखेंगे इसका स्पीकर नहीं काम कर रहा है, खोलेंगे और स्पीकर वाला ये वही है एक्सेसरीज इसमें पड़ा है। सोचे थे कि स्पीकर नहीं काम करेगा, खोल के दिमाग लगाएंगे सही कैसे करना है। उसके अंदर ही सेटिंग दे दिया है, पूरा प्लान ही चौपट हो गया, लेकिन फिर भी खोलेंगे। अच्छा, खोलने के साथ थोड़ा ध्यान रखना है, बहुत प्रेशर नहीं देना, प्लास्टिक है ना, आराम से खुल जाएगा। हमको पता है क्या चीज़ से खुलेगा। अच्छा इसमें है तो, अरे यार ये तो क्रेडिट कार्ड हो तो क्रेडिट कार्ड, नहीं तो क्रेडिट कार्ड से अच्छा इससे होता है। सिंपल सा स्नैप है, ऐसे ही खुल जाएगा। थोड़ा सा खाली फंस जाए, फंस है ना, बहुत प्रेशर से नहीं खोलना है, आराम आराम से खोलना है। क्यों? क्या कि अगर कैमरा यूज़ करने का सोच रहे हो तो जहाँ देखेगा थोड़ा सा भी डैमेज, वारंटी कर देगा वॉइड। हमको अभी भी याद है, MI का बड़ा वाला 20,000 वाला एडाप्टर ये लिए थे, पावर बैंक लिए थे, समझे, और उसमें एक से चार्ज हो रहा था, दूसरे से चार्ज नहीं हो रहा था। सर्विस सेंटर लेके गए, सब कुछ लेके गए, वहीं सर्विस सेंटर में बैठे थे, वहीं उसके सामने ही गिर गया नीचे, वहीं पे गिर गया सर्विस सेंटर में, हल्का सा साइड में क्रैक आ गया। तो बोले भाई इसको रिप्लेस करना था, तो बोला सर रिप्लेस तो नहीं होता है। हम बोले ठीक, पैसा लोग कम से कम बना ही दो। बोला हम लोग बनाते नहीं, खाली रिप्लेस करते। उसमें जॉब वॉब में थे नहीं, रहे आराम से फंस गया और खुल गया, जैसे लैपटॉप निकलता है वैसे। बहुत बड़ा ये चीज़ नहीं था। हो जाएगा फोकस आज? हाँ हो गया। तो नाव बना, ऐसे का ऐसे पड़ा रह गया। अरे उसमें जब जॉब में रहते हैं ना, कहाँ टाइम मिलता है कि कहीं जाए कुछ ठीक करने की कोशिश करें खुद से ही, या दुकान वगैरह में ही, कहाँ रहता है। एक तरफ से फंसा देना, फिर से लग गया क्या? हे भगवान। रुको, दोनों लगते हैं। ऐसा लग रहा है हाथ से ही खोल देंगे इसको। चलिए रिफंड डाल चुके हैं, कभी कभी मन करता है रखें ट्राई करें, पर क्या, जब पता है कि नहीं है अच्छा तो काहे इसको ट्राई करना। और मेन बात है कि घर में सबको TP लिंक का उससे करवा दिए हैं, फिर इसके लिए अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशन, और इसका दिखा ही दिया कि वो चल नहीं रहा है ठीक से। क्या नाम है तुम्हारा? ऑनविफ, उसमें। तो इसका मतलब ये कि अब इसके लिए उसमें TV में नहीं चलेगा, जो हम मतलब सॉरी लैपटॉप में जो हम सेटअप कर रखे हैं हर जगह 2-3 कैमरा का, तो वेस्ट ही हो गया। क्या ही मतलब है। चुपचाप ऐसा कैमरा लेंगे जिसका वो सब ठीक से काम कर पाए। पता नहीं क्या एप्लीकेशन के साथ है दिक्कत की क्या है। देख लो, कुछ खास स्पेशल नहीं है। ये रखा मोटर, ये रखा यहाँ पे ये चार्जिंग केबल, रीसेट बटन, देखो बढ़िया से देखो, वो रहा चार्जिंग केबल, ये रहा बटन, ये रहा मोटर, ये पूरा का पूरा असेंबली को चारों तरफ घुमाता है, ठीक है। ये नहीं चलेगा तो छोड़ो, इससे कोई मतलब नहीं दूंगा, ठीक है। ये खोल के यहाँ से निकाल के दिखा सकते हैं, कुछ खास है नहीं, चलो दिखाते चलते हैं। ये इसलिए दिखा रहे हैं ना कि ये बहुत मुश्किल नहीं है ये सब चीज़ को बनाना चाहो तो बना सकते हैं। सबसे बड़ा दिक्कत होता है यही मॉड्यूल में सेट करना। ये नट खोलना नहीं है, कर जाएगा रिप्लेसमेंट में कर। और अच्छा एक काम कर दो, सॉरी ये क्या कर रहे हैं हम, ये कौन सी करोगे मोटर यहाँ से निकाल के देख के? देखो तुम समझ में तो आ गया मोटर, देखो ना क्या है, 5 वोल्ट का मोटर है, लाना फलाना ढिकाना, ये सब मत देखो, जो काम का चीज़ है वो देखो। काम का जो चीज़ है वो है इसके अंदर।
थोड़ा मन तो था इसका सॉफ्टवेयर को ट्राई करने का, थोड़ा यूनिक लगा है ना। ब्राउज़र के अंदर ही सीधा लॉगिन करके चल गया, कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का ज़रूरत नहीं। जैसे कि मेरा टीपी लिंक वाला है ना। अब टीवी लिए हैं, अब वहाँ के आईपी में कनेक्ट करना एक सर का दर्द है। वो आईपी इसको आईपी कैमरा को उसमें लाना, एलजी टीवी में जितना एलजी का है ना, वेब ओएस जितना टीवी है ना आजकल, देखिए जेब्रानिक्स वगैरह में भी, इन्फिनिक्स में, उस सर का दर्द है। तो उस मामले में मैं काफ़ी अच्छा था ये। इसको कैसे घुसाए हो अंदर, थोड़ा समझाओगे? वहाँ टेप लगा है, पूरा असेंबली बाहर नहीं निकलेगा। इसको देखें खुलता है क्या, थोड़ा सा ट्राई करेंगे। खुला था ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। अबे लगो, शर्माओ मत इतना। आया इनको लग रहा है उधार से भी कर देना चाहिए। अरे नट एक जगह रहो भाई, रिप्लेसमेंट हो जाओगे। अगर मार दिया होगा ना टेप वगैरह तो हो गया। ये कई टेप लगा देते हैं ना टेप। अच्छा मान लो इसको अगर नहीं खोले, एक सेकंड रुको। अपना प्रॉब्लम क्या है? अपना प्रॉब्लम है साउंड। कहाँ है साउंड भाई? ये स्पीकर है, ये स्पीकर है। देखो देखो देखो, यहाँ देखो, दिखाते हैं कहाँ है। तो पेन दो, है देखो, दिखा रहे हैं जो चीज़ दिखा रहे हो ध्यान से देखो। ये स्पीकर दिख रहा है, ये स्पीकर लगा हुआ है, ये स्पीकर का केबल है ना। इस तार को हटाओ, ये देखो यहाँ नीचे से आया और यहाँ आके लगा हुआ है। ठीक है, क्या कहते हो क्या होगा अगर हम स्पीकर का केबल को ज़रा सा प्यार से इसे खींच दें? खींच दिए, ठीक है। इसी पे सोचा था वीडियो बनाएंगे हम, बहुत होशियार बन रहे थे। ये देखो, कोई और डाला था वीडियो, लेकिन इतना दिमाग नहीं था उसको कि काम करके दिखा दे लोगों को। अब पूरा टाइट नहीं करना है क्या है कि। अच्छा सुनो ना, अगर कैमरा पसंद नहीं आया ना, ऐसे खोल के स्पीकर का केबल निकाल देना और लिख देना नो साउंड। तो बोलोगे भैया ऐसा घटिया काम क्यों कर सिखाते हो लोगों को? क्योंकि भाई कंपनी घटिया होती है, तुम रियलाइज़ नहीं करते हो कि कितने लोगों को चूना लगाती है। लोग छोड़ देते हैं, बहुत लोग होते हैं ना कि टाइम नहीं है क्या करेगा। कितना लोग है ख़राब सब प्रोडक्ट के साथ, बेचारा। इंडिया है तो लोग सोचती है छोड़ो, क्या कहते हैं, क्या कस्टमर केयर करना है। एम आई वालों को पकड़ लो, पोको X3 कुछ देख लो उनका क्या हाल है। पता है कभी कभी लगता है कि 1000 रुपये का कैमरा सही है अगर इस टाइप से स्टार्ट किए होते। पर पता है पिक्चर क्वालिटी नहीं अच्छा लगा, सही बताएं। मेन रीज़न मेरा नहीं उठाने का इसको बस वही है, पिक्चर क्वालिटी। कैसे लगेगा? ऐसे लगेगा। पता है इसको ऐसे ही रहने देते हैं, कहा इसको बंद करेंगे, ऐसे ही चेक कर लेते हैं, है ना। बोलोगे क्यों? क्योंकि फिर उसको लगाना भी तो है, देखते हैं आवाज़ काम करना बंद करता है कि नहीं करता है। चलना ज़रा, आजा लाइट आजा। अगर फेल सेफ लगा होगा, हाँ चल गया ना। फेल सेफ अगर लगा होता है कि भैया क्या कहते हैं बिना ऑडियो के नहीं चलेगा, तब तो बड़ा दिक्कत होता। आते हैं फ़ोन लेकर।
देखो काम कर रहा है, ऑडियो यहाँ पे इनेबल कर दिया, ठीक। और इसमें बोलेंगे कैसे, हेलो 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 हेलो, नहीं बजा, नहीं बजा। अच्छा, बेस्ट तरीका है इसको यूज़ कर चेक करने का, सीधा कैमरा डिस्कनेक्ट कर दो और रिकनेक्ट करो। अभी रिकनेक्ट किए हैं, यहाँ लाइट जलता है इस जगह कहीं, दोनों रखे हैं, 1 सेकंड लगता है आने में, उसमें भी लगता है टीपी लिंक वगैरह में। घुमा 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 घुमा, ऊपर नीचे का मोशन नहीं हो रहा है क्या, ये चेक करते हैं। ये हम ही इसको ऊपर करके रखें, मूवमेंट, ये रहा, म्यूट करो पहले तो। नहीं हो रहा है, ये देखो, ये कितना प्यार से घूम रहा है। अरे इसको बहुत चीज़ में यूज़ कर सकते हैं यार, 1000 रुपये कहीं मंगा लो इससे बहुत कुछ हो सकता है यार मोटर में, काफ़ी ताकत। अरे बाप रे, अरे बहुत स्ट्रांग है भाई सही में बहुत स्ट्रांग है। अरे आपको लग रहा है रूम वूम लॉक करना होगा, वैसे कर लेंगे, बहुत स्ट्रांग है। ठीक है, एनीवेज हो गया। अब इसको ख़राब करना तो बता दिया, सही करना ही बता ही देते हैं। खोलना जरा, आगे चल के मान लो को कोई अपडेट दे दे ये, है ना, कि साउंड वाला बंद ना हो, या कोई और तुमको कैमरा ऐसा मिल जाए इनका, CP+ कंपनी का, जिसमें क्या कहते हैं साउंड नहीं बंद होने का ऑप्शन हो। पता नहीं, हमको नहीं पता क्या क्या हो सकता है, नहीं हो सकता है, कितना मुश्किल होगा इसको लगाना, ज़रा देखें। अच्छा यहीं पे है, थोड़ा सा पतला, देखो वो, देखो दिख रहा, जूम करते हैं ज़रा, ये दिख रहा, ये कनेक्टर है 2 पॉइंट, और ये लगाना है। कितना मुश्किल होगा, ऐसे सट गया और लग गया, जब बात, ठीक है। इसको बंद कर, अच्छा इसको, अरे हो जाओ फोकस में, बहुत अजीब है लेकिन पता है फ़ोन, लेकिन मतलब एक फीचर काम करेगा तो रेजोल्यूशन कम हो जाएगा। HDR ऑन करते हैं तो 1080p 60 से 1080p 30 हो जाता है, अजीब लेकिन हद है। अब 1080p 60 पे नॉर्मल रिकॉर्डिंग करते हैं तो ये होने लग जाता है, क्या कहते हैं उसको, फोकस में गड़बड़ा जाता है। इसी दूसरा फ़ोन हम लेने वाले थे, उसमें लिखा था 4K वीडियो रिकॉर्डिंग, जैसे 4K 60 और OIS इसी का था, इन्फिनिक्स का 020 था कि क्या था पता नहीं, जो भी था, बोला OIS ये है वो है। जाके देखे जब वीडियो वगैरह तब समझ में आया कि जैसे सारा इससे तो नहीं हो रहा, 1 सेकंड रुकना। यहाँ पे कनेक्टेड है, ठीक, यहाँ हो गया, इस जगह नहीं हो रहा, इस जगह क्यों नहीं हो रहा है भाई। अच्छा ये ऐसे जाके, अब समझे, ये लॉकिंग मैकेनिज़्म है, ये कैसे होगा, ऐसे करके दबाना होगा किसी तरह, बेकार इसको खोले, नहीं खोलना चाहिए था। अच्छा गर्मी लग रहा है, 1 सेकंड को थोड़ा फ़ोन को भी ठंडा आने दो। लग गया, काफ़ी सिंपल था। फिर से दिखाएं क्या, रुको दिखाते हैं। ठीक है ना, ऐसे खोला था, ऐसे करके खुला था, थोड़ा सा और खोल दें, मान लो अगर खुल भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं, और ज़्यादा नहीं दिख जाएगा बाहर, ऐसा कुछ तो रिप्लेस नहीं करेगा। हाँ बड़ा कमज़ोर प्लास्टिक है, पेन से सही कर दिए सर, इससे सही कर दिए, इसे दबा के एनीवेज अब छोड़ो कैमरा की, देखा बस आराम से लग गया।
कोई दिक्कत नहीं है, लॉक कर दिया जाए। अब बहुत गर्मी लग रहा है, मत बोलना हमको पंखा बंद करना। तो खरीदेंगे बढ़िया BLDC वाला पंखा, कम आवाज़ वाला, तब का तब देखा जाएगा। न कुछ है भी नहीं वैसा बोलने के लिए हमको, थोड़ा सा सह लो, वीडियो एडिटिंग का टाइम नहीं होता है। उसके चक्कर में कितना वीडियो डिले हो गया, कम से कम 25 वीडियो डिले हो गया। पड़ा हुआ है, सब पता है, रिकॉर्डिंग किया हुआ है भाई। वीडियो एडिटिंग करना है, वीडियो एडिटिंग करना है, नॉर्मल क्लिप वगैरह, कुछ स्पेशल एडिट नहीं, समझ रहे हो। 25 वीडियो रुका हुआ उसकी वजह से। इससे ज़्यादा खोलने का ज़रूरत नहीं है, कुछ करोगे खोल के अंदर का बोर्ड देख के। क्या बोल रहे हो? खाएंगे दोनों। ये ऐसा सामान है जो रिटर्न होने वाला, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये हमको ख़रीदना नहीं था। कैमरा ऑन ही था इतना देर खोल के ऑपरेशन कर दिए। पेशेंट का ऑपरेशन कर दिया, उसका नींद सोया ही नहीं था, जगा हुआ था वो पेशेंट। क्या कहते हो, चलेगा कि गया पेशेंट? ये चल गया, Camera is starting now. आवाज़ भी आ गई। Wi-Fi connecting, please wait. Wi-Fi connection success. है ना, सुन लिए ना, वाईफाई कनेक्टेड सक्सेस। चल रहा है, नो कंप्लेंट्स, पूरा राइट चेक करो। और ठीक है, और पूरा लेफ्ट। हम नहीं रिकमेंड करेंगे ये कैमरा, या मेन वही रीज़न की वजह से, एक तो कैमरा क्वालिटी कोई बहुत अच्छा नहीं है। ऐसा लगता है नॉर्मल वाला एनालॉग वाला कैमरा नहीं होता, ऐसा लगता है वो। हम नहीं कहेंगे उसको 360 घंटा 360। ये उसमें भी है, बताए टप वाला कैमरा में कहता है 360, लेकिन ये होता है 360। ये वर्टिकल में थोड़ा ही रहता है, वर्टिकल में पूरा नहीं हो पाता, होता है तो वर्टिकल के साथ हॉरिजॉन्टल। अब खैर छोड़ो, अलग वीडियो काम हो गया, काम खत्म। उसको रीसेट कैसे करें? बटन था ना, दबा के रखना है कि दबाना है एक बार? Reset success. Camera is rebooting now. कैमरा इज रिसेटिंग नाउ। बंद करिए। अच्छा कर लो। स्टूडेंट आया बड़ा होके। Waiting for Wi-Fi connection. अरे वेटिंग फॉर वाईफाई कनेक्शन, तुम्हारे ये सीखते ही हो गया, बंद करो तुमको। मन तो कर रहा है थोड़ा थोड़ा कि ट्राई करें, क्या कहते हैं इसको, रख के इसका इंटरफेस वगैरह चेक करें कैसा है नहीं है, लेकिन पता नहीं। कैमरा क्वालिटी ही देख के बोले हो छोड़ो। ठीक है, रखते हैं, चलते हैं, मिलते हैं कभी। अच्छा एक चीज़ और, हम क्या बोलें इसके साथ चार्जर भी दिया था, ये टाइप सी वाला केबल के साथ। ये चार्जर है 5 वाट का चार्जर है ना, 5 वाट का चार्जर है, लेकिन 100-200 रुपये का तो यही हो गया नहीं, 1000 रुपये का कैमरा। क्या यार कभी कभी लगता है कि दाम के हिसाब से ठीक है, बस वही था कि चूँकि प्रोटोकॉल इसका ऐसा है कि थोड़ा मैं भी दिमाग लगाया तो भी चल जाए। हो बहुत दिमाग लगाया, 2-4 घंटा लगा इसमें,
छोड़ो जो कैमरा क्वालिटी और यूआई में ही डाउट है तो जो हम बोले हैं सुधा चुपचाप दूसरा टीपी लिंक वाला लो, बनाएंगे उस पर वीडियो बनाएंगे जल्दी। अच्छा एक चीज़ और, ये काफ़ी टाइट था पैकेजिंग इसका, मतलब इतना ज़्यादा टाइट था ना कि ठीक से खुला नहीं। देखो क्या हाल हो गया, ठीक है ना। जैसा होगा ना पिन कमेंट में लिख देंगे, रिफ़ंड हुआ नहीं हुआ, क्या हुआ नहीं हुआ, ठीक। ऐसे ही रखते हैं, नहीं करेंगे, दिमाग नहीं लगाएंगे, देखते हैं क्या बोलता है।